बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हफ्ता 23 सितंबर और आने वाले मज़ीद 2 से 3 रोज़ के दौरान मुल्क के बालाई और वस्ती इलाकों में जारी रहने वाली बारिशों के हवाले से बड़ी अपडेट के साथ हाज़िर हूँ। मौसम की हर अपडेट से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दें। ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक आज कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा के बहुत से इलाकों और सूबा पंजाब समेत शुमाल मशरकी बलूचिस्तान में कहीं कहीं गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान, जबकि सूबा सिंध समेत मुल्क के दीगर इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहेगा। तफसीलात के मुताबिक आज पंजाब के ज़्यादातर अजला में मतला जुज़वी बरालूद रहने के अलावा मरी, गिलियात, रावलपिंडी, अटक, चकवाल, झेलम, सियालकोट, नारोवाल, गुजरात, लाहौर, कसूर, शेखुपुरा, गुजरांवाला, मंडी बहाउद्दीन, हाफिजाबाद, फैसलाबाद, सरगोदा, खोशाब, जंग, भक्कर, मियांवाली, साहिवाल, ओकाड़ा, बावलनगर समेत डेरा गाजी खान और मुल्तान में भी कहीं कहीं गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान। जनूबी पंजाब के दीगर इलाकों में मौसम खुश्क रहने की तवक्को, जबकि दीर, चित्राल, सवात, मानसहरा, कोहाट, एबटाबाद, डेरा इस्माइल खान, लकी मरवा समेत सूबा खैबर पख्तूनख्वा के ज़्यादातर इलाकों में मतला जुज़वी बरालूद रहने के अलावा गरज चमक के साथ बारिश और बाज़ मकामात पर यालाबारी का भी इम्कान। ज़ोब, बारखान, मूसा खेल समेत शुमाली बलूचिस्तान में बारिश मुतवक्के, जबकि बलूचिस्तान और सिंध के दीगर इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहेगा। अलबत्ता साहिली इलाकों पर बादल छाए रहने का इम्कान है।